So we come to the next part of a flowering plant, that is fruit. So we had studied flowers. So flowers में हमने different parts study किए, and flower is a reproductive part. यानी कि maturity पे what happens, the vegetative shoot is changed into the flowering part. और flowering plant में there is a special motive. What is the purpose of the flowers to be formed on a plant? Plant में किस लिए ये बनते हैं flowers? Definitely, of course, we can say for the process of sexual reproduction. Because we know that male and female sex organs, that is androecium, which is meant to produce pollen grains, and the gynoecium, which is meant to produce the eggs that is formed inside the ovary. Ovary के अंदर eggs form करने का काम, यानी कि ovary में ovules और ovules में egg are formed in the female part. तो female part में ही बनते हैं, and when these pollen grains they fertilize with eggs, तो then what happens? This fertilized ovule after fertilization is called the seed, and the seed are protected inside the ovary wall. Ovary के अंदर ही होते हैं ना, तो ovary is converted into fruit after fertilization. तो किस में convert हो जाती है ovary wall? Fruit में. So we should say fertilized ovule are converted into seeds. किस में convert हो जाते हैं? Seeds में. And ovary after fertilization is converted into what we can say is converted into fruit, or ovary wall fruit में change हो जाती है. तो अब हम start करते हैं कि fruit के different parts कौन से होते हैं. Fruit में ही seeds देखने को मिलती है ना, तो that is why such fruits are called the eucarpic fruits that are formed from true fertilization. तो eucarpic fruits क्या होते हैं? Fruits formed from fertilization. Fruits formed after fertilization of egg with pollen grains or with male gametes. Fertilization, तो fertilization तो हम बाद में देखेंगे, अभी तो हमने main aspect देखना कि eucarpic fruit fertilization का result है. और इसके अलावा होते हैं pseudocarpic fruit और false fruit. Pseudocarpic बिना उसके, और we can say parthenocarpic fruits, they are formed without fertilization. बिना fertilization के जब fruits बनते हैं ना, तो उनको हम कहते हैं what we call them parthenocarpic fruit. Parthenocarpic fruits क्या होते हैं? जो fertilization के बिना बनते हैं, और seedless fruits भी बोलते हैं उनको. What we call them? Seedless fruits. Pseudocarpic is another term जिसमें हम कह सकते हैं कि thalamus contributes to form the fruit. ओवरी वॉल के अलावा थैलेमस, जिसके ऊपर ओवरी प्रेजेंट होती है, आल्सो कंट्रीब्यूट्स टू फॉर्म द फ्रूट. उसको तो हम कहते हैं सुडोकार्पिक. सुडोकार्पिक में एप्पल, पीच, पियर आर एग्जांपल. पीच, पियर, ऑल दीज आर एग्जांपल. जितने भी ये फ्रूट्स हैं ना, एग्जांपल ऑफ सुडोकार्पिक फ्रूट्स. सुडोकार्पिक फ्रूट्स में ओवरी वॉल के अलावा थैलेमस या डिफरेंट इनफ्लोरोसेंस के पार्ट्स होते हैं, या लीफ हम कह लें, ठीक है. ऑल दे पार्टिसिपेट इन द फॉर्मेशन ऑफ फ्रूट. फ्रूट की फॉर्मेशन करते हैं. और मैंने आपको बताया कि पार्थिनोकार्पिक फ्रूट्स क्या होते हैं? विदाउट फर्टिलाइजेशन, मीन्स सीडलेस फ्रूट्स. क्या होते हैं ये भी? सीडलेस फ्रूट्स होते हैं, ठीक है. सीडलेस फ्रूट्स होते हैं. तो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन पार्थिनोकार्पिक. पार्थिनोकार्पिक इज अनदर टर्म दैट वी हैव टू कन्फर्म रिगार्डिंग द फ्रूट्स formed without fertilization. उनको हम क्या बोल देते हैं? Parthenocarpic fruits. और जब pseudocarpic fruits में thalamus also contributes to form the fruit. Thalamus के अलावा different parts और भी हो सकते हैं. Sepals they may participate in fluorescence. Sepals or we can say petals also can form. They help in formation of fruits. तो such fruits are called the what we call them pseudocarpic fruits. उनको हम क्या कह देते हैं? Pseudocarpic fruits बोलते हैं, ठीक है. तो ये तो एग्जाम्पल हो गए हमारे पार्थिनोकार्पिक के. एग्जाम्पल हम देख सकते हैं, वी कैन सी इन गुवावा. गुवावा में हम देख सकते हैं, वी कैन सी इन बनाना, ठीक है. बनाना में हम देख सकते हैं ऑल दे आर पार्थिनोकार्पिक फ्रूट. पार्थिनोकार्पिक
फ्रूट्स के एग्जांपल हैं जो बिना फर्टिलाइजेशन के डेवलप होते हैं. इनके अंदर क्या होती है, सीड्स नहीं होती. अब हम देखते हैं कि जो ओवरी वॉल है, ओवरी की जो वॉल होती है ना, दैट इज कन्वर्टेड इनटू फ्रूट वॉल, और फ्रूट वॉल को हम क्या बोलते हैं, पेरिकार्प. तो अगर हम डिस्क्रिप्शन पढ़े ना, तो फ्रूट इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री मेन लेयर्स, कलेक्टिवली दे कॉल दी वी कॉल देम पेरिकार्प. और पेरिकार्प को अगर हम डिवाइड करें तो आउटर इज मेम्ब्रेनस, ठीक होती है, कई बार क्या होती है, थिन होती है, कई बार सॉफ्ट होती है, कई बार थिक होती है, ठीक है ना. एंड दिस इज कॉल्ड दी एपिकार्प, आउटर मोस्ट लेयर फॉर्म्स दी एपिकार्प, इट इज मेम्ब्रेनस, थिक और थिन. मिडल पार्ट इज जो होता है ना, इसको तो हम पेरिकार्प बोलते हैं, मिडल पार्ट इज कॉल्ड दी मिजोकार्प, मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज फ्लैशी, जो इडिबल पार्ट होता है फ्रूट्स का उसको हम बोल देते हैं मिजोकार्प, दैट इज फ्लैशी इन नेचर. वो क्या होती है, फ्लैशी एंड इडिबल पार्ट होता है, विच इज इडिबल पार्ट ऑफ द फ्रूट मोस्ट कॉमनली. वैसे तो एपिकार्प भी खाई जाती है कई बार फ्रूट्स के साथ, वो तो अब हम डिस्क्रिप्शन देखेंगे ना, देन वी विल कम टू नो विच पार्ट इज इडिबल एंड विच पार्ट इज नॉट इडिबल. एंड देन कम्स द एंडोकार्प. एंडोकार्प इज द इनर लेयर दैट सराउंड्स द कवर्स द सीड. तो ये क्या होती है, ज़्यादातर हार्ड एंड स्टोनी होती है, ठीक है ना. सीड कवरिंग, जो सीड के चारों तरफ की कवरिंग होती है ना, दैट इज कॉल्ड द एंडोकार्प. इन तीनों को मिलकर क्या बनता है, पेरिकार्प कहते हैं. और वी कैन से कि फ्रूट्स की जो वॉल है, दे आर डिवाइडेड इनटू थ्री मेन पार्ट्स, एपिकार्प जो कि थिन होती है और थिक होती है, फ्लैशी भी होती है और हार्ड भी होती है, सॉफ्ट भी होती है, एंड इट फॉर्म्स द आउटर कवरिंग. इसको हम क्या कह देते हैं, रिंड भी बोलते हैं. What we call it is also called the rind. ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं, what are various classification of fruits. Fruits की अगर हम classification देखें ना, तो we can find that there are three main groups of fruits. Three main groups कौन से हैं fruits के, first one is simple fruits. And simple fruits में, और second one is aggregate fruit. Aggregate fruit एंड थर्ड वन आर कंपोजिट फ्रूट. कौन से होते हैं, कंपोजिट फ्रूट. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ सकते हैं, क्योंकि जनरल ब्रॉडर ग्रुप्स हैं, बहुत ज़्यादा डीप के नहीं हैं. तो सिंपल फ्रूट्स में अगर हम देखें, प्रोड्यूस फ्रॉम वन फ्लावर, दे आर फॉर्म फ्रॉम वन फ्लावर, दे मे बी बाईकार्पलरी और मल्टीकार्पलरी और पॉलीकार्पलरी, हम कह लें या दो से ज़्यादा कार्पल उससे मिलकर बनते हैं, और सिनकार्पस कंडीशन यानी कि सब फ्यूज्ड होते हैं. तो इसको हम कह देते हैं सिंपल फ्रूट्स. सिंपल फ्रूट्स क्या होती हैं, दे आर फॉर्म फ्रॉम वन फ्लावर, एक ही फ्लावर से बनते हैं, चाहे वो बाईकार्पलरी कंडीशन हो, चाहे वो मोनोकार्पलरी कंडीशन हो या मल्टीकार्पलरी, ठीक है. और सुपीरियर ओवरी होती है ज़्यादातर, लेकिन वो देखने डिफरेंट प्लांट्स में, अलग अलग डिफरेंट फ्रूट्स में डिफरेंट टाइप्स की होती है, बट मेन थिंग इज वन फ्लावर से डेवलप होते हैं सिनकार्पस कंडीशन में. एग्रीगेट भी दे प्रोड्यूस फ्रॉम वन फ्लावर, वन फ्लावर से ही प्रोड्यूस होते हैं, और दे आर ऑल्सो मल्टीकार्पलरी, मोनो टू मल्टीकार्पलरी या पॉलीकार्पलरी, बहुत सारे कार्पल होते हैं, बट दे आर इन एपोकार्पस, फ्री होते हैं. एपोकार्पस कंडीशन मीन्स व्हेन द कार्पल्स दे आर ऑल फ्री फ्रॉम ईच अदर. और ये सारे मिलकर क्या बनाते हैं, बहुत सारे इटेरियो ग्रुप्स आएंगे इसमें, इटेरियो फ्रूट्स, वो हम देखेंगे. कंपोजिट फ्रूट्स बनते हैं फ्रॉम एंटायर इनफ्लोरोसेंस, एंटायर इनफ्लोरोसेंस से बनते हैं, दे आर फॉर्म फ्रॉम एंटायर इनफ्लोरोसेंस. तो ये तो होगी ब्रॉडर वे में क्लासिफिकेशन. सिंपल वन फ्लावर से बनते हैं, और फ्लावर की कंडीशन मोनोकार्पलरी भी हो सकती है, और इट मे बी बाईकार्पलरी, और इट मे बी मल्टीकार्पलरी, मल्टीकार्पलरी कंडीशन भी हो सकती है. बट व्हाट हैपन्स कि इसमें सिनकार्पस सब फ्यूज्ड होते हैं. एग्रीगेट में पॉलीकार्पलरी कंडीशन इज देयर, बट दे आर नेवर फ्यूज्ड, कार्पल आर फ्री फ्रॉम ईच अदर, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं होते, यानी कि फीमेल पार्ट कार्पल और पेस्टिल दे आर फ्री फ्रॉम ईच अदर, काउंट कर सकते हैं उनको हम. तो सच ए कंडीशन वी कैन से इज एपोकार्पस, एंड सच फ्रूट्स दैट आर फॉर्म फ्रॉम सच काइंड ऑफ ओवरीज आर कॉल्ड दी एग्रीगेट फ्रूट्स. कंपोजिट फ्रूट्स इन फ्लोरोसेंस मीन्स फ्रॉम ग्रुप ऑफ फ्लावर्स से बनते हैं, ठीक है. तो अब हम इसमें सबसे पहले देखते हैं ना, मोस्ट कॉमन जो इंपॉर्टेंट फ्रूट्स है ना, दे आर सिंपल, और व्हाट वी कैन से सिंपल फ्रूट्स, एंड दी सिंपल फ्रूट्स दे मे बी फ्लैशी और दे मे बी ड्राई फ्रूट्स.
अब हम सिंपल फ्रूट्स को पहले क्लासिफाई करते हैं डिटेल में, तो हमारे चारों तरफ जो भी फ्रूट्स देखने को मिलते हैं दे आर मोस्ट कॉमनली क्या होते हैं, फ्लैशी फ्रूट्स होते हैं, जूसी फ्रूट्स होते हैं, उनको हम देखेंगे विच पार्ट इज इडिबल इन फ्लैशी फ्रूट, फ्लैशी फ्रूट्स. एंड द सेकेंड वी विल बी लुकिंग एट ड्राई फ्रूट्स क्या होते हैं, कि जितने पार्ट्स दे आर ऑल ड्राई. ड्राई फ्रूट्स में भी हम सिंपल दे आर ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ सिंपल फ्रूट एंड फ्लैशी फ्रूट. तो फ्लैशी फ्रूट्स में फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टार्ट विद वेरियस टाइप ऑफ फ्लैशी फ्रूट्स, जिसमें वी विल बी लुकिंग एट मोस्टली मीजोकार्प जो होती है ना, दैट इज इडिबल, इडिबल होती है. और फ्लैशी फ्रूट्स में वट एवर इज मैंशन द फर्स्ट एग्जाम्पल हैज़ बीन गिवन इज ड्रूप. ड्रूप को हम क्या बोल देते हैं, स्टोन फ्रूट भी बोलते हैं, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड स्टोन फ्रूट, क्योंकि इसमें जो एंडोकार्प होती है ना दैट इज हार्ड एंड स्टोनी, जो सीड के चारों तरफ की कवरिंग होती है. दिस पॉइंट वी हैव टू कंसीडर, एंडोकार्प इज हार्ड एंड स्टोनी एंड दे आर डेवलप फ्रॉम यूनिलोकुलर ओवरी, दे आर ऑल्सो फॉर्म फ्रॉम मोनोकार्पलरी सुपीरियर ओवरी. मोनोकार्पलरी, मोनोकार्पलरी मीन्स सिंगल ओवरी स्टाइल एंड स्टिग्मा, ठीक है, इज प्रेजेंट. मोनोकार्पलरी और यूनिलोकुलर कंडीशन, एक ही लोक्यूल होता है, चैम्बर होता है जिसमें सीड प्रेजेंट होता है. क्लियर, सीड्स तो फ्रूट्स के अंदर होगा ना, और ओवरी वॉल विल बी कन्वर्टेड इनटू फ्रूट. मोनोकार्पलरी, यूनिलोकुलर, सुपीरियर ओवरी. सुपीरियर मींस ओवरी इज प्रेजेंट ऑन दी अबव दी थैलेमस, थैलेमस के ऊपर होती है. जी1 गायनेंशियम हम कह सकते हैं, इस तरह से हम पोजिशन दे सकते हैं. जी1 और जी2 कंडीशन दे आर हैविंग सुपीरियर, द अंडरलाइन बिलो द जीवन इज इंडिकेटिंग दैट द ओवरी इज सुपीरियर. सुपीरियर है तो ये तो हम फार्मूलाज में फिर से देखेंगे ही देखेंगे. तो इसमें मैंने आपको बताया कि एंडोकार्प हार्ड एंड स्टोनी होता है. मैंगो में, कोकोनट में एग्जाम्पल ले सकते हैं. मैंगो, कोकोनट, ऑल ऑफ यू आर वेली वर्स्ट विद दिस ऑल दीज थिंग्स. मैंगो, कोकोनट एंड एलमंड, ये जितने भी है ना, ऑल दे आर एग्जाम्पल ऑफ ड्रूप्स. ड्रूप्स में हम देख सकते हैं, जैसे कि मैंगो को देखते हैं तो आउटर छिलका जो होता है येलो कलर का, उसका जो पील ऑफ होता है दैट इज़ ए एपिकार्प. मिडल फ्लैशी जो जूसी पार्ट होता है इडिबल, दैट इज मीजोकार्प. और एंडोकार्प इज प्रेजेंट ऑल अराउंड द हार्ड पार्ट, दैट इज प्रेजेंट ऑल अराउंड द सीड. सीड के चारों तरफ जो हार्ड कवरिंग होती है सीड्स की, तो उसको हम कह देते हैं एंडोकार्प. तो इस तरह से ये स्टोन फ्रूट भी कहलाते हैं. कोकोनट में इडिबल पार्ट इज एंडोस्पर्म, दैट इज सीड हम खाते हैं जो वाइट पार्ट होता है उसका. और इसमें जो एपिकार्प होती है ना दैट इज ग्रीन इन कलर. और मीजोकार्प होती है फाइब्रस. इसमें तो मीजोकार्प क्या होती है, नॉट इडिबल, क्वायर लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, ब्राउन फाइबर्स जो होते हैं, दैट ऑल आर इंडिकेटिव ऑफ मीजोकार्प नेचर. उसके चारों तरफ इनिशियल कंडीशन में जब कोकोनट ग्रीन कलर का होता है तो एपिकार्प भी प्रेजेंट थी, ठीक है ना. तो मीजोकार्प फाइब्रस होती है और एंडोकार्प अगेन स्टोनी होती है, जिसके अंदर जो वाइट खाते हैं कर्नल हम, दैट इज एंडोस्पर्म. और सच सीड्स को हम क्या कह देते हैं, एंडोस्पर्मिक सीड्स. एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं, उसमें जो लिक्विड मिल्क होता है दैट इज ऑल्सो ए वॉट वी कैन से न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. लिक्विड जो पार्ट उसका नारियल का पानी पीते हैं ना, दैट इज ए न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. फ्री न्यूक्लियर डिविजन्स होते हैं, यानी कि उसमें सेल वॉल फॉर्मेशन नहीं होती, ठीक है. और सेलुलर एंडोस्पर्म वाइट वाला पार्ट होता है उसका, क्लियर. तो इसकी डिटेल तो हम बाद में देखेंगे जब इसकी रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे 12th स्टैंडर्ड में. तो इसमें हमें आई वॉन्ट टू टेल यू कि मीजोकार्प इसमें फाइब्रस होती है. मैंगो में एपिकार्प जो होती है आउटर कवरिंग होती है, थिन होती है. और मीजोकार्प जो होती है इडिबल होती है. मीजोकार्प इज इडिबल, ठीक है. मीडोकार्प क्या होती है, इडिबल होती है. और एंडोकार्प हार्ड एंड स्टोनी होती है. इसी तरह से एलिमेंट के चारों तरफ भी देख सकते हैं. तो सच फ्रूट्स आर कॉल्ड दी फ्लैशी फ्रूट्स. सो वी सी द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द फ्रूट इज व्हाट इज ए बेरी. बेरी क्या होती है, इसमें अगेन वी सी, मैं डायग्राम इसलिए नहीं बना रही कि ऑल ऑफ यू नो व्हाट काइंड ऑफ दीज फ्रूट्स आर. वेन एवर आई विल टॉक अबाउट दी फ्रूट तो इमीडिएटली पिक्चर कैन कम इन योर माइंड. आपके माइंड में पिक्चर्स तो आ ही जाएंगी कि किसके बारे में आई वॉन्टेड टू टॉक टू यू, कि किसके किस बात, किस एरियाज की एम, किस पर्टिकुलर लेयर की मैं बात कर रही हूँ. जिसमें हम देखते हैं बेरी में मोनो और मल्टी कार्पलरी सिनकार्पस ओवरी होती है. मोनो कार्पलरी भी होती है, यानी कि सिंगल ओवरी स्टाइल एंड स्टिग्मा.
एंड मोनोकार्पलरी भी होती है और मल्टी कार्पलरी. मल्टी मीन्स जब बहुत सारी ओवरीज यूज कर जाती हैं एंड फ्यूज होती हैं, तो इसलिए उसको हम क्या कह देते हैं, सिनकार्पस कंडीशन. वॉट वी कॉल इट, द कलेक्टिव टर्म इज कॉल्ड द सिनकार्पस. सिन मीन्स फ्यूज्ड, कार्पस मीन्स कार्पस जुड़े हुए. तो सिनकार्पस कंडीशन इज रिलेटेड टू ज्वाइंट कंडीशन ऑफ द ओवरीज. ठीक है, ओवरीज जुड़ी होती हैं और जब फ्रूट्स जब वो बनाती है ना, तो इसमें क्या होता है, इपीकार्प एंड मेम्ब्रेनस होती है और थिन एंड मेम्ब्रेन. सीड्स जो होते हैं इसके अंदर फ्लैशी पार्ट में होते हैं, इपीकार्पेस मेम्ब्रेनस. इपीकार्प तो थिन मेम्ब्रेनस लाइक स्ट्रक्चर होती है, दैट मे बी एडिबल मे नॉट बी, थिन एंड मेम्ब्रेनस. और उसके बाद अगर हम देखें कि दूसरे पार्ट, दैट इज मीजोकार्प इज फ्लैशी. मीजोकार्प में भी फ्लैशी, फ्लैशी भी होती है और उसके साथ जो अंदर वाला प्लेसेंटा है वो भी फ्लैशी हो जाता है. और सीड्स जो एम्बेडिड होते हैं ना, दैट मे बी एडिबल और नॉट बी एडिबल. हम उसको खाते भी हैं और नहीं भी खाते. आई मीन टू से वी कैन ईट देम, डाइजेस्ट देम, एंड वी मे नॉट ईट देम. वो मे नॉट बी एडिबल. ठीक है, मे बी एडिबल, मे नॉट बी एडिबल, मे नॉट बी एडिबल. तो ये तो हमारी कंडीशन होगी थी किसकी, दिस वी कॉन अबाउट दी बेरी. तो बेरी में इफ वी टॉक अबाउट, देयर आर टू मेन टाइप्स ऑफ बेरी. ठीक है, अब इसमें जैसे सीड्स के बारे में बताया ना, सीड्स दे आर इनिशियली अटैच्ड विद प्लेसेंटा गिविंग ए फॉल्स अपेयरेंस ऑफ एक्साइल प्लेसेंटेशन. बाद में क्या हो जाते हैं, फ्री हो जाते हैं प्लेसेंटा से, बीच में आ जाते हैं और पल्पी कंडीशन में. तो उसमें हम दो तरह से एग्जाम्पल ले सकते हैं कि ट्यूबेरी क्या होता है, जिसमें सुपीरियर ओवरी होती है और आफ्टर फर्टिलाइजेशन डेवलप होते हैं. ट्यूबेरी में वी कैन से द एग्जाम्पल ऑफ टोमेटो एंड वी कैन से द एग्जाम्पल ऑफ ब्रिंजल. ब्रिंजल का भी एग्जाम्पल दे सकते हैं, दे कम इन टू ट्यूब बेरीज. जैसे टोमेटोज में इफ़ यू टॉक अबाउट, देयर इज ए आउटर थिन इपीकार्प जिसको हम निकाल भी सकते हैं. इट कैन बी, वी कैन ईट देम ऑल्सो. ठीक है, और इसके अलावा ग्रेप्स आर ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ दिस. और मिडल वाला मीजोकार्प वाला पोर्शन पल्पी होता है और एंडोकार्प जो होता है इसमें दैट इज ऑल्सो मिक्स विद. जनरली इपीकार्प मेम्ब्रेनस होती है, मीजोकार्प और एंडोकार्प एडिबल होते हैं विद सीड्स. लेकिन गुआवा एंड बनाना में क्या होता है, फॉल्स बेरी होती है, इन्फीरियर कंडीशन बाई कार्पलरी इन्फीरियर ओवरी से. तो फॉल्स बेरी में एग्जाम्पल हम दे सकते हैं, फॉल्स बेरीज वी कैन सी एग्जाम्पल्स ऑफ किसमें, बनाना एंड गुआवा. इन्फीरियर ओवरी होती है इनमें. और अगेन द सेम थिंग इज देयर, व्हाट हैपन्स, इसमें जो इपीकार्प होती है ना और थैलेमस मिलकर एक्सोकार्प आउटर मोस्ट कवरिंग बनाते हैं. और इसमें परसिस्टेंट कैलेक्स भी होता है. बनाना में तो आउटर जो सेपल वाला पोर्शन पार्ट होता है ना, दैट इज ऑल्सो परसिस्टेंट, मीन्स रहता है, गिरता नहीं है. गुवावा में भी ऐसे ही होता है. और ये फॉल्स बेरी क्यों कहते हैं, क्योंकि इन्फीरियर ओवरी से डेवलप होती हैं. ठीक है, दे आर डेवलप्ड एंड विदाउट फर्टिलाइजेशन. और इसमें अगर हम बेरीज की बात करें तो इपीकार्प में तो बनाना का छिलका जो होता है थैलेमस के साथ हम निकाल सकते हैं. मिडल वाला पार्ट जो होता है ना, दैट इज़ वी कैन से इज एडिबल पार्ट, जिसको हम कह सकते हैं जो हम खाते हैं पार्ट, दैट इज एडिबल पार्ट. और एंडोकार्प जो होता है ना, दैट इज ए लाइन लाइक स्ट्रक्चर ऑन विच वॉट आर प्रेजेंट, सीड्स आर प्रेजेंट. जैसे केले के बीच में एक, बनाना के बीच में एक लंबी सी लाइन नजर आती है ना, दैट इज एंडोकार्प. उसके ऊपर क्या होते हैं, सीड्स आर प्रेजेंट, सीड्स डेवलप होते हैं. तो सच्चे कंडीशन और बिना फर्टिलाइजेशन के होते हैं डेवलप. सीडलेस मीन्स समटाइम्स सीड्स आर प्रेजेंट और सीड्स दे जस्ट अपेयर सीड लाइक स्ट्रक्चर्स. ठीक है, फर्टिलाइजेशन के बिना ही ये कंडीशन को बताते हैं. ठीक है, तो सच्चे कंडीशन इज कॉल्ड दी व्हाट वी कॉल देम बेरी. उसको हम क्या कह देते हैं, बेरी. अब गुवावा और बेरी तो हो गए फॉल्स फ्रूट. वी कम टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द फ्लैशी फ्रूट्स, व्हाट इज ए पीपो. सो वी स्टार्ट विथ बेरीज. तो हमने अभी पहले कौन सा किया था, व्हाट वी हैड डन अप टिल नाउ, हमने पहले स्टोनी और ड्रूप पढ़े. अब सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट हम पढ़ते हैं, बेरीज. बेरीज के एग्जाम्पल हम देख सकते हैं, जिसमें बेरी लाइक स्ट्रक्चर मेन पार्ट इसमें क्या होता है, एपिकार्प इज थिन, एपिकार्प इज थिन एंड मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेनस दैट मे बी एडिबल. और मीजोकार्प इज ऑल्सो एडिबल, एंडोकार्प इज ऑल्सो एडिबल, और वी कैन से ऑल द पार्ट्स आर एडिबल. और बेरीज भी में भी हम देख सकते हैं, देयर आर यूनिलोकुलर कंडीशन, यूनिसीडिड कंडीशन,
जिसमें यूनिकार्पलरी कंडीशन इज देयर और यूनि सिंगल सीडिड कंडीशन वी कैन से इज प्रेजेंट इन डेट पाम. डेट पाम सिंगल सीडिड होता है और उसमें हम देखते हैं कि जो आउटर उसकी होती है कवरिंग इपिकार्प होती है, बिल्कुल मेम्ब्रेनस. मीजोकार्प भी इडिबल होती है, इपिकार्प भी. जो एंडोकार्प होती है ना अंदर वाली मेम्ब्रेनस, वो सीड के चारों तरफ कवर करती है. ठीक है, तो ये तो है डेट पाम का जो सिंगल सीडिड फ्रूट होता है. बेरी में और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हम देखते हैं. गवावा के अंदर वी विल बी लुकिंग एट टोमेटो, वी विल कैन सी एट, और वी कैन सी इन बनाना, वी कैन सी इन ग्रेप्स, ऑल दे आर बेरीज. बनाना, ग्रेप्स एंड इवन वी कैन सी इन ब्रिंजल. तो दीज आर एग्जाम्पल ऑफ बेरीज, बट सम आर सुपीरियर एंड सम आर इन्फीरियर. तो अब इसमें से हम देखते हैं सुपीरियर कौन सी है और इन्फीरियर कौन सी है. तो प्लांट्स दैट आर हैविंग ट्रू बेरीज, जिसमें हम सुपीरियर कंडीशन बोलते हैं ना, दे मे बी बाई कार्पलरी और ट्राई कार्पलरी कंडीशन में होती हैं. सुपीरियर बेरीज, सुपीरियर बेरीज जिसमें ओवरी सुपीरियर होती है, ठीक है, और बाई कार्पलरी कंडीशन मैंने आपको बताया, और ट्राई कार्पलरी इन कार्पस कंडीशन इज देयर. तो इसमें एग्जाम्पल हम ले सकते हैं टोमेटोज का, द वी कैन ऑल्सो टेक एग्जाम्पल ऑफ ग्रेप्स. ब्रिंजल का भी हम ले सकते हैं, ब्रिंजल आर ऑल्सो फ्रॉम ट्रू बेरीज. सुपीरियर बेरीज जो होती हैं दे आर ऑल्सो कॉल्ड दी ट्रू बेरीज. वॉट वी कॉल दैम ट्रू. ट्रू क्यों बोलते हैं, क्योंकि सुपीरियर ओवरी से ये डेवलप होती हैं. ओवरी जब ऊपर की तरफ होती है. इसमें इपिकार्प सबके हम खा सकते हैं, ठीक है. इपिकार्प इज थिन मेम्ब्रेनस इन टोमेटो, इडिबल होती है. मीजोकार्प भी इडिबल होती है. एंडोकार्प जो होती है ना, मीजोकार्प और एंडोकार्प जो होती है, दे आर ऑल फॉर्मिंग फ्लैशी प्लेसेंटा लाइक स्ट्रक्चर. और जो सीड्स होते हैं ना, दे आर नॉट इडिबल समटाइम्स, बट वी कैन ईट दैम ऑल्सो. तो सीड्स भी हम खा सकते हैं. सेम इन टोमेटोज में भी हम देख सकते हैं और ग्रेप्स में भी. तो ग्रेप्स में भी वी कैन सी इपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प, ऑल आर इडिबल. इडिबल पार्ट्स होते हैं, सीड्स आर प्रेजेंट उसमें. इफ द ग्रेप्स में सीड्स हों, आजकल तो सीडलेस ग्रेप्स आ चुके हैं ना, दैट मे बी इन द फॉर्म ऑफ वी कैन से कि सूडोकार्पिक हम कह सकते हैं फ्रूट्स आ गए हैं. तो उसमें ग्रेप्स भी हम एग्जाम्पल देख सकते हैं. ब्रिंजल में भी परसिस्टेंट कैलेक्स होता है, यानी कि सेपल्स रहती हैं फ्यूज्ड. इपिकार्प जो छिलका उसका पर्पल शेप्ड होता है. मीजोकार्प जिसमें सीड एम्बेडेड होते हैं और उसका जो प्लेसेंटा होता है बीच वाला, वो भी मिक्स होता है और वो भी इडिबल होता है. तो ये तो पार्ट हो गए सारे के सारे सुपीरियर बेरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. इन्फीरियर बेरीज में वी कैन टेक एग्जाम्पल ऑफ बनाना एंड गवावा. इन्फीरियर ओवरी से डेवलप होते हैं और इसमें क्या होता है, थैलेमस के साथ जो उनका जो थैलेमस लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, जिसपे ओवरी प्रेजेंट होती है, ये सब तो हम पहले पढ़ ही चुके हैं. थैलेमस क्या होता है या ओवरी कैसे ऊपर की तरफ होती है, तो थैलेमस भी ना कवर कर लेती है ओवरी की इपिकार्प. जो आउटर इपिकार्प और थैलेमस मिलकर ना आउटर कवरिंग बनाते हैं, जिसको हम कहते हैं एक्सोकार्प, जो हवा हार्ड होती है और पील ऑफ कहलाती है, जो कि नॉट इडिबल. तो एक्सोकार्प क्या होती है, एक्सोकार्प इज फॉर्म बाय दी थैलेमस प्लस इपिकार्प को मिलकर बनती है दोनों के केस में. और दोनों में ही इसमें बनाना में भी प्रेजेंट होती है, बट देयर इज ए डिफरेंस ऑफ शेप. बनाना इज ट्रायंगुलर इन शेप, ऐसे ट्रायंगुलर शेप का होता है, और गवावा इज ए लिटिल बिट स्फेरिकल और ओवल इन शेप. और यहाँ इसके जो कंडीशंस होती हैं, इसको हम कह सकते हैं परसिस्टेंट कैलक्स लाइक स्ट्रक्चर. आउटर इपिकार्प को हम एक्सोकार्प बोलते हैं, ठीक है. बाइकार्पलरी कंडीशन और इन्फीरियर बाइकार्पलरी, या हम कह लें मल्टीकार्पलरी कंडीशन, इन्फीरियर ओवरी से ये डेवलप होते हैं अंदर की तरफ. और इसमें हमने ग्रीन कलर का जो आउटर कवरिंग है, दैट इज एक्सोकार्प. अगेन इट इज मेड फ्रॉम, किससे बनी है, थैलेमस से और इपिकार्प से. मीजोकार्प इडिबल होती है और एंडोकार्प मेम्ब्रेनस होती है इसमें. और अंदर की तरफ एक स्ट्रीक सी नजर आती है ना, जिसमें अनराइप ओव्यूल हम कह सकते हैं या अनराइप सीड्स, वो प्रेजेंट होते हैं. तो ये तो हो गया फॉल्स बेरी, जो किससे डेवलप होती हैं, इन्फीरियर ओवरीज से, जिनको हम फॉल्स बोलते हैं, फॉल्स बेरीज. तो इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल इज ऑफ पीपो. पीपो डेवलप होते हैं ट्राई कार्पलरी सिन कार्पस सुपीरियर ओवरी से, जिसमें पेराइटल प्लेसेंटेशन होती है और एग्जाइल की तरह लगती है पीपो. जैसे में इसमें हम कह सकते हैं कुकर बिटेसी फैमिली के एग्जाम्पल देख सकते हैं. एक तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो ट्राई कार्पलरी सुपीरियर ओवरी, ठीक है, सुपीरियर. और इसमें इपिकार्प तो होता है आउटर कवरिंग जो बनाती है. मीजोकार्प जो होता है स्पॉन्जी होता है, स्पॉन्ज लाइक स्ट्रक्चर दैट इज प्रेजेंट, जिसको हम खाते हैं.
mesocarp is spongy and fleshy, that can be edible. Or endocarp is also mixed with, ठीक है, प्लेसेंटेशन जो इनमें होती है ना, इनिशियली द प्लेसेंटेशन इज कैसी होती है, पेराइटल होती है, लेकिन एक्साइल की तरह नजर आती है, प्लेसेंटा स्वेल कर जाते हैं सेंट्रल मोट पार्ट में. ठीक है, आप उसको खीरे को काटोगे ना, या वाटरमेलन को, या मस्क मेलन को, ये जितने भी हमारे कुकरबिटेसी फैमिलीज के मेंबर हैं, तो ये सारे कितने, ऑल दे आर पीपो, कम इन टू दी पीपो में आते हैं. जैसे कुकरबिटेसी में कुकरबीटा घिया तोरी वाली फैमिली होती है ना, जिसमें वाटरमेलन इज देयर, मस्क मेलन मीन्स वी कैन से इज खरबूजा इज देयर. ठीक है, तो ये सारे के सारे, कुकुम्बर इज खीरा, तो ये सब हमारे किस में आते हैं, कुकरबिटेसी फैमिली में. और इनके हम फ्रूट्स को क्या बोलते हैं, पीपो बोलते हैं, जिसमें मीजोकार्प स्पॉन्जी होती है और फ्लैशी होती है और इडिबल होती है. तो ये सारे के सारे इडिबल पार्ट्स हैं, और ऑल सीड्स भी इसमें क्या होते हैं, इडिबल होते हैं. ठीक है, कुकरबिटेसी फैमिली में. नाउ वी कम टू दी नेक्स्ट पार्ट, पोम. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है. पोम इज ऑलवेज गिविंग अस दी अपियरेंस ऑफ ए फ्रूट. जैसे सूडोकार्पिक फ्रूट इसी में ही आते हैं, इन्फीरियर ओवरी से डेवलप होते हैं. पीच, पियर, एप्पल इसके एग्जाम्पल है. इसमें भी ओवरी वॉल और थैलेमस मिलकर क्या बनाते हैं, जो फ्लैशी पार्ट होता है ना फ्रूट्स का, इपिकार्प भी जो आउटर पील ऑफ होती है, मिडल जो फ्लैशी पार्ट है, दैट इज ए पार्ट ऑफ ओवरी एज वेल एज ऑफ थैलेमस. थैलेमस कंट्रीब्यूट करती है. और एंडोकार्प जो होता है ना, अंदर वाला हार्ट स्केलेटन स्ट्रक्चर जिसके अंदर सीड्स होते हैं, वो एंडोकार्प को बनाता है. ठीक है, तो इस तरह से पोम इज फॉर्म फ्रॉम इन्फीरियर ओवरी, इन्फीरियर ओवरी, और इट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ सूडोकार्पिक फूड. सूडोकार्पिक फूड भी बोलते हैं इसको, क्योंकि थैलेमस कॉन्ट्रीब्यूस्ड अलॉन्ग विद ओवरी वॉल कॉन्ट्रीब्यूज टू फॉर्म दी फ्रूट. ठीक है, सूडोकार्पिक फ्रूट्स हैं. और एग्जाम्पल हम इसमें ले सकते हैं किसके, एप्पल के. वी कैन टेक ऑफ एप्पल, वी कैन टेक ऑफ पीच, पियर, नाशपति वगैरह, ये जितने भी होती है ना, नाक, नाशपति, ऑल दे आर एग्जाम्पल ऑफ पोम. फॉल्स फ्रूट्स होते हैं, और स्वलन थैलेमस ऑफ दीज फ्रूट, थैलेमस ही हम खाते हैं. ठीक है, एंडोकार्प मैंने आपको बताया ना, हार्डी, हार्ड एंड कार्टिलेजिनस होता है इसमें. एंडोकार्प इज हार्ड, हार्ड एंड कार्टिलेजिनस, इन टू विच सीड्स आर प्रेजेंट, जिसके अंदर सीड्स प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, तो दिस इज रिगार्डिंग दी, वी कैन टेक एग्जाम्पल ऑफ दी सूडोकार्पिक फूड्स, एंड वी कॉलेक्टिवली कॉल देम पोम. पोम कहते हैं. नेक्स्ट आता है हेस्पीरिडियम. हेस्पीरिडियम का एग्जाम्पल हम देखते हैं अनार, रूटेसी फैमिली, हेस्पीरिडियम. इसमें वॉट कंडीशन इज देयर, अगेन मल्टी कार्पलरी सिनकार्पस कंडीशन इज देयर. मल्टी कार्पलरी सिनकार्पस कंडीशन होती है, सुपीरियर एक्साइल प्लेसेंटेशन होती है. मल्टी कार्पलरी सिनकार्पस, ज़्यादातर तो हमने इनकी टाइप्स देखनी है फ्रूट्स की, कौन सा पार्ट इजी, कि हेस्पीरिडियम का एग्जाम्पल क्या है और विच पार्ट इज एडिबल. ठीक है, तो सिनकार्पस इज देयर और एक्साइल प्लेसेंटेशन इज देयर. अब इसमें हम ऑरेंज का एग्जाम्पल लें ना, तो इफ़ वी टॉक अबाउट द ऑरेंज, में जो आउटर जो रिंड होती है, दैट इज ग्लैंडुलर, आउटर येलो कलर का जो पार्ट होता है. ठीक है ना, उसमें ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, रिंड भी बोलते हैं और एपिकार्प भी बोलते हैं, हैविंग ऑयल ग्लैंड. इसमें ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं. मीजोकार्प जो होती है ना, दैट इज फाइब्रस, वाइट वाइट धागे से नजर आते हैं. ठीक है ना, एपिकार्प के बाद मीजोकार्प जो होती है, फाइब्रस लाइक, फाइबर लाइक स्ट्रक्चर होती है, जिसको निकालते हैं हम बाहर की तरफ, उसको भी हम फेंक देते हैं. एंडोकार्प जो होती है ना, इसकी अंदर वाली लेयर जो होती है, मेम्ब्रेनस होती है, और उसमें व्हाट वी कैन से, जो भी इसकी एक्सटेंशंस होती है ना, दीज एक्सटेंशंस हेयर लाइक स्ट्रक्चर, जूसी हेयर लाइक स्ट्रक्चर, दैट आर एडिबल पार्ट. एंडोकार्प की एक्सटेंशंस होती हैं, जूसी हेयर लाइक स्ट्रक्चर. तो दिस एग्जांपल हेस्पीरिडियम इज ऑफ ऑरेंज, रोटेसी फैमिली से ये बिलोंग करता है. फैमिली कौन सी है इनकी, रोटेसी. ठीक है, तो इस तरह से ये तो हो गए हमारे कॉमन फ्लैशी फ्रूट्स. सम मोर आर लेफ्ट. इसमें हम वन एग्जांपल वी कैन टेक ऑफ बैलासूटा, जिसमें पोमीग्रेनेट आते हैं, जिसमें आती है मल्टी सीडेड मल्टी लोक्युलर कंडीशन. पोमीग्रेनेट आते हैं, बैलासूटा इज एग्जांपल ऑफ इन्फीरियर ओवरी, इन्फीरियर मल्टी सीडेड कंडीशन.
ओवरी। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो कैलक्स भी इसमें परसिस्टेंट होती है, इपिकार्प तो होगी इसकी वही हार्ट स्ट्रक्चर दैट इज प्रेजेंट, और इसमें मिडल जो पार्ट है दैट इज ऑल्सो द मीजोकार्प इज नॉट एडिबल। अगेन द टेस्टा, टेस्टा होता है सीड कोट, जो मेन एडिबल पार्ट है ना उसमें क्या होता है टेस्टा, सीड के चारों तरफ का जो आउटर जो इंटेगमेंट होती है ना, सीड्स के दो इंटेगमेंट्स होते हैं, आउटर इज टेस्टा इनर इज इंटेगमेंट, जो इसमें ना टेस्टा लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं वो स्वेल कर जाते हैं, फ्लैशी हो जाते हैं। और इडिबल पार्ट कौन से होते हैं, सीड्स के चारों तरफ की जो इंटेगमेंट होती है फ्लैशी टेस्टा, ठीक है। और ये बालासूटा किस में आता है, एग्जाम्पल पोमीग्रेनेट में, पोमीग्रेनेट जैसे कि हम देखते हैं बहुत सारे मैनी सीडीड होते हैं, उन सीड्स के चारों तरफ क्या होते हैं, व्हाट वी कैन से इडिबल पार्ट इज ऑफ टेस्टा, टेस्टा कहते हैं। और इपिकार्प हार्ड होती है, मीजोकार्प इज हार्ड ऑल्सो देयर, ठीक है ना, एंडोकार्प इज ऑल्सो प्रेजेंट अराउंड देम, लेकिन जो मेन पार्ट है ना व्हाट इज दैट पार्ट, दैट इज टेस्टा, दैट इज इडिबल। इन्फीरियर ओवरी होती है इनमें और मल्टी सीडिड कंडीशन होती है, मल्टी सीडिड कंडीशन दैट वी कैन सी, ठीक है। और इसमें कैलक्स जो होते हैं ऊपर की तरफ अरेंज होते हैं। नेक्स्ट आती है एम्फीसार्का कंडीशन, दिस इज अ लास्ट फ्रूट। एम्फीसार्का में ना इपिकार्प वुडी हो जाता है और प्लेसेंटा इडिबल होता है एम्फीसार्का। तो इपिकार्प तो हार्ड हो जाता है, वुडी हार्ड एंड वुडी, और इसका जो मेन पार्ट होता है ना स्वेलन प्लेसेंटा दैट इज इडिबल, स्वेलन पार्ट जो होता है वो इडिबल होता है, प्लेसेंटा इज फ्लैशी एंड इडिबल पार्ट है, और इनर पार्ट दैट इज प्लेसेंटा इज इडिबल। एग्जांपल हम कह सकते हैं कस्टर्ड एप्पल, एग्जांपल ले सकते हैं कस्टर्ड एप्पल। ये तो हो गए सबके सब मेन हमारे फ्लैशी फ्रूट्स। तो वी सी नाउ व्हाट आर वेरियस काइंड्स ऑफ ड्राई फ्रूट। तो फ्लैशी फ्रूट्स में सबसे ज़्यादा हमें इम्पॉर्टेंट करना है बेरी करना है, एंड उससे ज़्यादा हमें पहले कौन सा बनाया था, फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रूप, देवर इम्पॉर्टेंट, ड्रूप वो बेरी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसमें इसके बाद वी कैन से ऑफ हेस्पीरिडियम दे आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। तो मेन जो भी कॉमन और इम्पॉर्टेंट जो हमारे चारों तरफ के फ्रूट्स नज़र आ रहे हैं उन सब के बारे में मोस्ट कॉमनली वी हैव स्टडीड। नाउ वी कम टू वेरियस काइंड्स ऑफ ड्राई फ्रूट्स क्या होते हैं, आफ्टर दैट वी विल बी स्टडीइंग अबाउट द एग्रीगेट फ्रूट्स एंड कंपोजिट फ्रूट्स क्या होते हैं।